जी तो व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? सब ठीक ठाक हैं? अल्लाह पाक आपको अपनी रहमतों में रखते। ये रेड आइज़ की फ़ीमेल है और ये स्प्लिट का फेलो का मेल है। तकरीबन कोई 5-6 साल बाद ये दोबारा मैंने शौक़ अपना स्टार्ट किया है। और जो जितने भी एक्सपर्ट्स हैं वो मुझे गाइड करें। तकरीबन 1 हफ़्ता हो गया है। इसने पहले जिस भाई से मैंने ये लिए, बड़ी ज़िद करके मैंने लिए, उसके पास उसने ब्रीड कर दी थी। उसके बाद बच्चे इसके निकल आए और अब तो ये दोबारा उसने बोला कि ब्रीडिंग पे आएगी इंशाल्लाह। तो लेकिन 1 हफ़्ता हो गया है और ये मैंने इसका यहाँ पे मटकी जो है कुजा भी लगा दिया है। और ये इसका सारा केज का है व्यू।